नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋषभ और स्वागत है आप सभी का बाइक बोन के एक और नए और एक्साइटिंग वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बजाज पल्सर 150 क्लासिक के नियोन एडिशन के बारे में, जो कि और कोई बाइक नहीं है। पल्सर 150 का 2019 का जो वेरिएंट है, जो कि जिसे कि अभी हाल ही में लॉन्च किया गया, और बाइक जो है काफी अल्टीमेट है। लुक के हिसाब से काफी बढ़िया से जो अपडेट किए गए हैं बाइक के अंदर। और अगर अगर कलर्स की बात की जाए तो ये जो बाइक आपको 3 कलर्स में अवेलेबल होगी, जो अपना एक तो येलो, रेड और तीसरा जो है ब्लैक कलर में ये बाइक आपको अवेलेबल होगी, जो कि काफी सही है। जो कलर कॉम्बिनेशन है, जो कलर्स में जो ग्राफिक्स में किए गए ना, काफी बढ़िया से आपको लगते हैं। जो आपको जो येलो कलर या फिर जो रेड कलर है, आपको काफी बढ़िया से आपको ग्रेबरेज मिल जाता है उस कलर का देखने का। इसके अलावा बाइक के साइड में भी आपको सेम कलर्स मिलते हैं। और जो मेन चीज, जो मेन इसका अट्रैक्शन है, वो है जो इसके ऊपर आपको फ्यूल टैंक के ऊपर जो 3D लोगो है ना बजाज का, वो भी आपको रेड या फिर जो आप येलो वाला कलर ले रहे हो तो आपको येलो वाले वेरिएंट में येलो कलर का देखने को मिलता है, जो कि काफी सही है इस नियोन एडिशन के अंदर। जो कि मुझे काफी अच्छा लगा। थोड़ा सा जो लुक है इस बाइक का एक डिफरेंट सा, एक यूनिक सा जो है लुक लगता है। मतलब पहले की तरफ बिल्कुल सिंपल नहीं है, पूरी ऊपर से नीचे तक ब्लैक, बिल्कुल जो है काफी अच्छा सा एक अपग्रेड इन्हें इस बाइक के अंदर किया गया है, जो कि मुझे काफी सही लगा। इसके अलावा जो मैकेनिकल चेंजेस कुछ भी नहीं किए गए हैं, यानी कि स्पेसिफिकेशन जो इस बाइक के अंदर आपको वही सेम मिलती है। यानी कि 150 सीसी का इंजन इस बाइक के अंदर आपको मिल जाता है, जो कि आपको देता है लगभग 14 bhp की पावर और 13.4 Nm की मैक्सिमम टॉर्क। और दोस्तों बात की जाए ब्रेक्स की, तो इस बाइक के फ्रंट में आपको मिल जाते हैं 24 सेंटीमीटर के डिस्क ब्रेक, और रियर में आपको मिल जाता है 13 सेंटीमीटर का ड्रम ब्रेक। और साथ ही दोस्तों आपको इस बाइक के अंदर मिलते हैं ट्यूबलेस टायर्स विद अलॉय व्हील्स। और अगर बात की जाए टायर्स की, तो इस बाइक के फ्रंट और रियर दोनों में आपको मिल जाते हैं 17 इंचज के व्हील। और दोस्तों जो फ्यूल टैंक की बात की जाए तो इस बाइक के अंदर आपको मिलता है 15 लीटर का फ्यूल टैंक, जो कि आपको देता है लगभग 50 से 55 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज। तो मेरे हिसाब से माइलेज जो है काफी ठीक है। अगर इसको जो मतलब बिल्कुल एक जो एक मतलब सभी बाइक्स का मिक्सचर की तरह इसे आप जो है ट्रीट कर सकते हैं। ना एकदम कम सीसी के बाइक है, ना एकदम कम पावर देती है, ना एकदम ज्यादा पावर देती है। बिल्कुल जो है मीडियम रेंज की बाइक है, काफी सही है। ऊपर से प्राइस भी काफी ठीक ठाक है। अगर बात की जाए प्राइस की, तो इस बाइक की जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है लगभग 65,000 रुपए के आसपास, जो कि काफी ज्यादा भी नहीं है और ना काफी कम है। एक जो है काफी सही सी मतलब प्राइस रेंज है 150 सीसी के हिसाब से। इतने में तो यार ग्लैमर ही आ रही है, 62 या 63,000 रुपए की तो ग्लैमर ही आ रही है। तो अगर आपका बजट है यार लगभग 75,000 80,000 रुपए तक का, तो आप जो इस बाइक के साथ जा सकते हो। ऑन रोड प्राइस लगभग इतने की पड़ जाएगी, कोई कंफर्म नहीं है। बाकी अलग अलग स्टेट है, अलग अलग टैक्सेस के हिसाब से ऑन रोड प्राइस जो आप अपने नियर बाय शोरूम में पता कर सकते हैं। और बाकी बाइक की बात की जाए तो बाइक काफी सही है, इंजन भी काफी सही है, पावर भी देता है, माइलेज भी ठीक ठाक दे देता है। 15 लीटर का जो इस बाइक के अंदर आपको फ्यूल टैंक मिलता है, जो कि काफी ठीक है। बार बार फ्यूल भराने की भी झंझट नहीं रहती। अगर आप जो इसका यूज रेगुलर वर्क्स के लिए करते हैं, यानी कि ऑफिस स्कूल जाने के लिए, स्कूल जाने के लिए, कॉलेज जाने के लिए, तो बाइक की परफॉर्मेंस जो है काफी सही लगने वाली है। इसके अलावा लुक भी जो है पहले से थोड़ा सा बेटर हो गया, ये नहीं कहूँगा कि बेस्ट हो गया, पहले से जो थोड़ा सा बेटर हो गया। तो आप जो इस बाइक के साथ जा सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी है। आप जो अपने नियर बाय शोरूम जाइए, टेस्ट ड्राइव लीजिए, और अगर आपको पसंद आती है आप ले सकते हैं, वरना काफी सारे इसके अलावा जो ऑप्शंस अवेलेबल है। और अगर बात की जाए ड्रॉबैक की, यानी कि कमी की, तो मुझे इस बाइक के अंदर सिर्फ एक ड्रॉबैक लगा कि बाइक के अंदर जो कोई एबीएस की चर्चा ही नहीं की गई। आप सभी को पता है कि अब तो भैया 2019 से, तो अप्रैल से एबीएस जो 125 सीसी से ऊपर की बाइक्स में मैंडेटरी, पर इसके अंदर यार कोई चर्चा भी नहीं की गई, ना बताया गया कि आगे आएगा अपडेट इसका या फिर नहीं आएगा, या फिर अभी जो हम इसे एबीएस में ला रहे हैं नहीं ला रहे हैं। वो मुझे थोड़ी सी कमी लगेगी। कम से कम एबीएस लाना चाहिए था, भले ही थोड़ा बहुत जो प्राइस बढ़ा सकते थे। बट अब देखते हैं आने वाले टाइम में क्या होता है। अगर आता है तो बिल्कुल एक वीडियो आप लोगों के लिए बन जाएगी। और बाकी अगर आप आए हैं सिर्फ फोटो और वीडियोस देखने के लिए, तो सॉरी दोस्तों, क्योंकि मैं जो है इन्फॉर्मेशन में ज्यादा बिलीव करता हूँ, तो इसके लिए मैं इन्फॉर्मेशन जो है ज्यादा देता हूँ, फोटोज वीडियो जो होते हैं नहीं दिखाता। उसके लिए सो सॉरी। बाकी ये भी थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन वीडियो आप सभी लोगों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को जरूर दबा देना, ताकि मैं जैसे ही कोई भी नई वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास ही पहुंचे। तो चलो दोस्तों, गुड बाय।